Hello students, welcome to Raj Malhotra's IS, and this is the Focus Prelims 2020 series in which we cover the current affairs in the form of MCQs. Today we will be discussing the current affairs of week 4 or of April 2019. The first question is, consider the following statements regarding Sowa Rigpa. First, it is one of the indigenous alternative medicine systems in India which come under the Ayush system. It is practiced only in India. And third, it can be perceived to be closer or having similarity with the Ayurvedic philosophy or principles. So, isme se hame correct options dekhne hain. So, the first statement is right. Jo Ministry of Ayush hai, wo indigenous jo alternative medicine systems hain, unko promote karti hai. Unme se ek system hai, Sowa Rigpa ka. Iske alawa main hai Ayurveda, Yunani, Homeopathy, Siddha, Naturopathy. तो उनमें से एक है सोवा रिग्पा. Second is wrong. It is not only practiced in India but other countries as well, such as Bhutan, Mongolia and Russia also. So this statement is wrong. Third is right. जो सोवा रिग्पा है, it is very close to the Ayurvedic philosophy or principles. So this is right. So the correct option is C, 1 and 3. So जो सोवा रिग्पा है, it is the name is derived from a Bhoti language, jiska matlab hai knowledge of healing. So ye basically trans-Himalayan region jo hai, wahan pe develop hua hai. Abhi bhi zyada ye popular Himalayan societies mein hi hai, jaise JNK, Ladakh, Himachal Pradesh, West Bengal, Sikkim, Arunachal Pradesh and other parts of India. Uske ilawa ye kuch aur countries hain, jaise ki Bhutan, Mongolia, Russia, wahan pe bhi ye practice kiya jata hai aaj tak. जैसे जैसे जब बुद्धिज्म स्प्रेड हुआ, साथ साथ में सोवा रिग्पा भी जो है वो भी पॉपुलर होना शुरू हुआ, और बोला जाता है कि ये आयुर्वेदा के काफी क्लोज है, क्योंकि जो सोवा रिग्पा का खुद का टेक्स्ट है, एशियंट टेक्स्ट है, वो ज्यादातर लिए गए हैं आयुर्वेदिक ट्रीटाइज है, एक अष्टांग हृदय. तो जो सोवा रिग्पा के टेक्स्ट है उसका 75% जो डिराइव किया गया है वो आयुर्वेदिक टेस्ट अष्टांग हृदय से लिया गया है, जिसके कारण हम बोलते हैं कि ये आयुर्वेदा के क्लोज है. जो इसका खुद का मेडिकल टेक्स्ट है उसका नाम है चत्सु तंत्र. वहां पे फंडामेंटल प्रिंसिपल्स दिए गए हैं जो बेसिकली संस्कृत लैंग्वेज में है, लेकिन बाद में इसका ट्रांसलेशन जो है भोटी लैंग्वेज में भी कर दिया गया था, और कुछ कुछ चेंजेस भी आए हैं इसके अंदर. तो अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो आप पीडीएफ में से इसका लिंक ले सकते हैं. एंड इफ यू वॉन्ट वी कैन कवर दी अदर Ayush medicinal practices also, so please comment in the comment section. Next is, consider the following statements regarding the traditional knowledge digital library. It is an Indian digital knowledge repository of the traditional knowledge, especially about medicinal plants and formulations used in the Indian systems of medicine. It is set up as a collaboration between CSIR, that is Council of Scientific and Industrial Research, and the Ministry of Ayush. So, isme se bhi hume correct options hi dekhne hain. So, the first is right. Hum ek digital library create kar rahe hain taki India ka jo bhi traditional knowledge hai use preserve kiya ja sake. Especially in jo medicinal plants and formulations ka Indian medicine system ka knowledge hai, use hum is digital library mein record uska rakh sakte hain. इसका जो कोलैबोरेशन है वो CSIR और मिनिस्ट्री ऑफ आयुष में हुआ है फॉर क्रिएटिंग दिस ट्रेडिशनल नॉलेज डिजिटल लाइब्रेरी. सो बोथ 1 and 2 आर करेक्ट. अब इसमें फायदा ये होगा कि अगर हमारे पास एक लाइब्रेरी है, हमने सब कुछ एक रिपोजिटरी में रखा हुआ है, तो एक तो हमारी सारी नॉलेज सेफगार्ड होगी, एंड हम अपने इस नॉलेज को बायोपायरेसी और अनएथिकल पेटेंट से भी बचा सकते हैं. इवन जो नॉन पेटेंट डेटाबेस भी है उसे भी रिसर्च में आगे यूज किया जा सकता है. अभी हम आयुर्वेदा, यूनानी, सिद्धा और जो योग है उसकी ट्रेडिशनल नॉलेज को सेफगार्ड कर रहे हैं डिजिटाइज्ड फॉर्मेट में. एंड सिर्फ इंग्लिश में ही नहीं, इट इज ऑल्सो अवेलेबल इन जर्मन, फ्रेंच, जैपनीज एंड स्पेनिश. नेक्स्ट इज, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग गड़िया फेस्टिवल. It is an important festival for the tribals of Nagaland. The puja is followed by traditional dance derived from the Gadiya dance or the dance of Shiva. तो हिंदू में normally एक ऐसे picture है, उसके नीचे कुछ एक festival या कुछ भी culture की बात दी गई होती है. वहां से काफी आपके culture के questions आते हैं, ये भी हमने वहीं से pick किया है. So the first statement is wrong. It is not the festival of Nagaland but the festival of Tripura.
सो दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग, ट्राइबल फेस्टिवल है लेकिन त्रिपुरा का. सेकेंड इज राइट, पूजा करने के बाद वहां पे एक ट्रेडिशनल डांस होता है गड़िया डांस, जिसमें जिसको शिवा का डांस भी बोला जाता है. सो टू ओनली इज द करेक्ट ऑप्शन. गड़िया फेस्टिवल इज द इम्पोर्टेंट फेस्टिवल फॉर दी त्रिपुरी ट्राइबल कम्युनिटी. इसमें बैम्बू पोल की पूजा की जाती है, बेसिकली ये लॉर्ड गणेशा की पूजा होती है. नॉट लॉर्ड, ऑल्दो द डांस इज लॉर्ड शिवास डांस, लेकिन जो पूजा है वो लॉर्ड शिवा की जाती है एंड एक बैम्बू पोल है उसकी पूजा की जाती है. इवन वहां पे कुछ कुछ सेक्रीफाइसेस भी होते हैं एंड एंड फ्लावर्स एंड गार्लैंड्स की भी से भी वर्शिप की जाती है. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग द बेपी कोलंबो मिशन. बेपी कोलंबो मिशन इज अ ज्वाइंट मिशन बिटवीन द ESA. ESA इज द यूरोपियन स्पेस एजेंसी एंड नासा इज ऑफ अमेरिका स्पेस एजेंसी, एग्जीक्यूटेड अंडर द ESA लीडरशिप. इट इज इट्स मेन ऑब्जेक्टिव इज द साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन ऑफ मर्करी. इट विल बी फर्स्ट स्पेस क्राफ्ट टू विजिट द प्लैनेट. तो इसमें से हमें इनकरेक्ट ऑप्शन देखने हैं. सो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट. ये जो बेपी कोलंबो मिशन है ये ऑल्दो मर्करी के लिए है लेकिन इट इज अ मिशन ऑफ ESA जाक्सा, दैट इज द जापानीज स्पेस एजेंसी. तो ये वाला स्टेटमेंट गलत है. लीडरशिप ESA का है लेकिन साथ में नासा नहीं है, जाक्सा है विच इज द स्पेस एजेंसी ऑफ जापान. ये मर्करी जो प्लैनेट है उस पर साइंटिफिक इन्वेस्टिगेशन करेगा. लेकिन जो थर्ड स्टेटमेंट है ये गलत है. ये फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट नहीं है, इससे पहले भी दो स्पेसक्राफ्ट जो है वो फ्लाई बाय कर चुके हैं और उसके ऑर्बिट में भी जा चुके हैं मर्करी के. सो दिस इज रॉन्ग. ऑल्दो बहुत कम मिशंस हैं जो मर्करी पे गए हैं बिकॉज ऑफ इट्स क्लोज प्रॉक्सिमिटी टू सन, जिसके कारण वहां पे बहुत ही ज्यादा हार्श कंडीशंस हैं. तो इनकरेक्ट ऑप्शंस हैं हमारे पास 1 और 3. अब ये मैंने आपको बताया कि जाक्सा जापान एक्सप्लोरेशन एजेंसी और ESA का मिशन है. इसमें दो पार्ट्स होंगे, एक होगा मर्करी प्लैनेटरी ऑर्बिटर एंड एक होगा मर्करी मैग्नेटोस्फेरिक ऑर्बिटर. ये इंटरनल कॉम्पोजिशन भी देखेंगे मर्करी का एंड मैग्नेटिक फील्ड कैसे इंपैक्ट होती है उस प्लैनेट की, उसको भी स्टडी किया जाएगा इन दो स्पेसक्राफ्ट में जो इस मिशन का पार्ट होंगे. इससे पहले सिर्फ दो स्पेसक्राफ्ट है जिन्होंने इस प्लैनेट को विजिट किया है. एक है नासा का मरिनर 10 जो कि फ्लाई बाय किया था 1974-75 में और फर्स्ट पिक्चर्स जो हैं क्लोज इमेजेस वो मर्करी की लेके आया था. दूसरा भी नासा का ही मिशन था, नासा का मैसेंजर स्पेसक्राफ्ट जो कि ऑर्बिट में एंटर किया था 2011 में. तो नासा के ही दोनों मिशन है जो मर्करी में गए हैं. अब नॉन नासा एजेंसीज होंगी वो मर्करी को विजिट करेंगी. नेक्स्ट इज मार्स मिशन नेम्ड होप हैज बीन अनाउंस्ड बाय विच ऑफ द फॉलोइंग कंट्री. पिछला था वो मर्करी से रिलेटेड था, ये जो है मार्स से रिलेटेड है. तो कौन सी कंट्री ने होप मिशन जो है वो अनाउंस किया है, इजराइल, श्रीलंका, यूएई या इराक? तो जो होप मिशन है मार्स का वो यूएई ने, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने लॉन्च किया है अपने इंडिपेंडेंस डे पे. उन्होंने अब स्पेस एक्सप्लोरेशन के अंदर एंटर करने लगे हैं एंड द फर्स्ट मिशन दे हैव अनाउंस्ड इज द होप मिशन. Next is consider the following statements regarding the Protection of Plant Varieties and Farmers' Rights Act 2001. ये हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि पेप्सी को जो है उसने कुछ केस किया था फार्मर्स पे कि उनके द्वारा पेटेंटेड की गई वैरायटी ऑफ पोटैटो जो है उन्हें मार्केट में फार्मर्स सेल कर रहे हैं, तो फिर ये उनके पेटेंट राइट्स के खिलाफ है, जिसके कारण प्रोटेक्शन ऑफ प्लांट वेराइटीज एंड फार्मर्स राइट्स एक्ट काफी ज्यादा न्यूज में था. तो द फर्स्ट स्टेटमेंट इज ब्रीडर्स विल हैव एक्सक्लूसिव राइट to produce, sell, market, distribute, import or export the protected varieties. A farmer can save, use, sow, resow, exchange, share or sell his farm produce excluding seed of variety protected under the PPV and FR Act 2001. तो इसमें से हमें correct options देखने हैं. तो पहला option जो है वो बिल्कुल सही है. अगर एक breeder है उसने एक variety develop की है तो फिर वो ही उसको produce भी कर सकता है, बेचना, खरीदना, distribute, marketing, इम्पोर्ट, एक्सपोर्ट, सब कुछ जो उस प्लांट वैरायटी का होगा उसके राइट्स ब्रीडर के पास ही होंगे. सेकंड इज रॉन्ग. अब जो फार्मर है वो सेव कर सकता है, यूज, सो, रीसो, एक्सचेंज, शेयर एंड सेल हिज फार्म प्रोड्यूस इंक्लूडिंग, यहाँ पे इंक्लूडिंग आएगा, इवन जो वैरायटीज प्रोटेक्टेड भी है इस एक्ट के अंडर उसको भी वो प्रोड्यूस कर सकता है. सो दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग. सो द करेक्ट ऑप्शन इज ए, वन ओनली. अब ये केस क्यों हुआ था? अब वहां पे उन्होंने पेप्सिको ने बोला कि ये उन्हें अलाउड नहीं था, फिर भी फार्मर्स ने कैसे उसको ग्रो किया,
तो फिर इसके अंदर ऐसा है कि जो फार्मर है वो प्रोड्यूस भी कर सकता है, इवन जो प्रोटेक्टेड वैरायटी है, बस वो ब्रांडेड सीड जो है वो सेल नहीं कर सकता। कि अगर वो सीड्स सेल कर रहा है, अगर वो वही ब्रांड है, वो से उसी ब्रांड नेम से सेल कर रहा है जो ऑलरेडी ब्रीडर ने प्रोटेक्टेड कर रखी है इस एक्ट के अंदर, फिर वो नहीं बेच सकता। अदरवाइज ही कैन यूज इट, एक्सचेंज, शेयर, एवरीथिंग ही वांट्स ही कैन डू, बस वो ब्रांडेड सीड्स ही है वो नहीं बेच सकता है। सो अदरवाइज ही कैन एक्सचेंज एंड प्रोड्यूस दी ब्रांडेड वेराइटी ऑल्सो, ही जस्ट कैन नॉट सेल दी ब्रांडेड सीड वेराइटी। तो ये पॉइंट आपको याद करना है, ही कैन सेल हिज फार्म प्रोड्यूस इंक्लूडिंग द सीड ऑफ अ वेराइटी प्रोटेक्टेड, बस ब्रांड नेम नहीं होना चाहिए। तो ये जो हमारा एक्ट है, इट इज इन कंफॉर्मिटी विद द इंटरनेशनल यूनियन फॉर द प्रोटेक्शन ऑफ न्यू वैरायटीज ऑफ प्लांट्स। इस लेजिस्लेशन में हमने ये देखा है, रिकॉग्नाइज किया है कि कॉमर्शियल प्लांट ब्रीडर हैं वो भी इम्पॉर्टेंट है, नई वैरायटीज को क्रिएट करने के लिए फार्मर भी इम्पॉर्टेंट है। इट ऑल्सो हेल्प्स इन इम्प्लीमेंटिंग द ट्रिप्स, जो WTO का ट्रिप्स है उसको भी इम्प्लीमेंट करता है ये, जो कि पेटेंट्स को प्रोटेक्ट करने के लिए है जो ट्रिप्स है हमारा। नेक्स्ट इज कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग द इमरजेंसी पावर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस। ये हम इमरजेंसी आर्म्ड फोर्सेस को लेके आए हैं पावर आफ्टर द पुलवामा अटैक, तो इट इज वेरी इंपॉर्टेंट। द इमरजेंसी फाइनेंशियल पावर्स हैव बीन प्रोवाइडेड टू आर्मी ओनली एंड द टू सर्विसेज नीड to take concurrence of the integrated financial advisor from the defense finance department। तो जो दो आर्मी के अलावा हुई, नेवी हुई और हमारे पास एयर फोर्स हुई है, तो उसकी बात कर रहे हैं हम यहाँ पे। डिलीवरीज अंडर द इमरजेंसी रूट हैव टू बी कंप्लीटेड इन 3 to 6 months। दे हैव बीन गिवन अ फ्री हैंड टू प्रोक्योर इक्विपमेंट वर्थ ₹300 करोड़ पर ईयर ऑन अ प्रायोरिटी बेसिस। तो इसमें से हमें इनकरेक्ट ऑप्शन देखनी है। तो अभी पुलवामा अटैक के बाद हमें ये रियलाइज हुआ है कि देयर नीड्स टू बी सम पावर गिवन टू दीज आर्म्ड फोर्सेस, जिसमें कि वो इक्विपमेंट को एक्वायर कर सकें। अभी जब इक्विपमेंट एक्वायर करना होता है, उसका प्रोसीजर बहुत ही ज्यादा लेंथी होता है, बहुत ज्यादा रूल्स हैं, तो फिर ये इमरजेंसी पावर्स दी गई हैं आर्म्ड फोर्सेस को। तो पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि सिर्फ आर्मी को नहीं, नेवी एंड एयरफोर्स को भी ये पावर दी गई है कि वो इक्विपमेंट एक्वायर कर सकते हैं, एंड वो इक्विपमेंट 3 से 6 महीने के अंदर अंदर डिलीवर हो जानी चाहिए जो इमरजेंसी रूट से लेंगे। नॉर्मली हमें इंटीग्रेटेड फाइनेंशियल एडवाइजर की परमिशन की जरूरत होती है, जो कि डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर आता है, लेकिन इस इमरजेंसी पावर में वो हम नहीं ले सकते। एंड थर्ड इज रॉन्ग, जो 300 करोड़ की लिमिट है ये पर ट्रांजेक्शन के लिए है, सो दिस इज रॉन्ग। इक्विपमेंट वर्थ 300 करोड़ पर जो केस है उसके लिए है ये, सो द रॉन्ग ऑप्शंस आर 1 and 3। अब डिफेंस मिनिस्ट्री ने ये पुलवामा अटैक के बाद दिया है, वाइस चीफ्स जो होते हैं आर्मी, नेवी, इंडियन एयर, सबको ये पावर है, मिल गई है। अब इसी पावर के अंडर जो आर्मी है उसने इजराइल से स्पाइक LR एंटी टैंक मिसाइल्स ली हैं और इक्सा एस वेरी शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टम लिए हैं वशोराट फ्रॉम द रशिया, एंड एंटायरली न्यू सिस्टम्स जो है वो भी हम एक्वायर कर सकते हैं अंडर दिस इमरजेंसी पावर। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग द नेशनल हाउसिंग बैंक। RBI holds 51% stake in NHB. It is an all India financial institution set up under the National Housing Bank Act 1987. It is an apex agency established to operate as a principal agency to promote housing finance institutions both at local and regional levels and to provide financial and other supports incidental to such institutions and for matters connected therewith. अब National Housing Bank news में इसलिए था क्योंकि अब जो सारा का सारा स्टेक है नेशनल हाउसिंग बैंक का, अब वो गवर्नमेंट के पास जा चुका है। आरबीआई ने अपना सारा का सारा जो नबार्ड का स्टेक था और नेशनल हाउसिंग बैंक का जो स्टेक था वो गवर्नमेंट को दे दिया है। तो अब जो नेशनल हाउसिंग बैंक है एज वेल एज नबार्ड, दे आर नाउ 100% ओन्ड बाय द गवर्नमेंट। आरबीआई का इसमें अब स्टेक खत्म हो चुका है, इसीलिए न्यूज में था। सो दिस स्टेटमेंट इज रॉन्ग। It is established under the National Housing Act of 1987. हमारे जितने भी specialized banking institutions हैं, specialized मतलब उनका कोई एक particular function है, तो वो ज्यादातर acts के under ही established हुए हैं, parliament के act के under ही, जैसे कि NABARD, SIDBI and National Housing Bank. अब जो third है, option वो सही है, इसका main काम है
रीजनल और लोकल लेवल पे हाउसिंग फाइनेंस को प्रमोट करना और जो इंस्टीट्यूशंस इससे रिलेटेड हैं उनको भी वो सपोर्ट करते हैं। तो नेशनल हाउसिंग बैंक के नाम से ही पता है कि हाउसिंग सेक्टर में फाइनेंस प्रोवाइड करते हैं। सो द करेक्ट ऑप्शंस आर 2 and 3। अब ये लाइन है, ये मैंने आपको पहले बता दिया, आरबीआई ने अपना पूरा स्टेक जो है नेशनल हाउसिंग बैंक का और नबार्ड का सेल कर दिया है और द डिसीजन जो है वो गोज विद द रिकमेंडेशंस ऑफ द सेकंड नरसिम्हन कमेटी। नेक्स्ट इज कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स रिगार्डिंग नबार्ड। नबार्ड भी हम सेम रीजन से कर रहे हैं, बिकॉज ऑफ द स्टेक बींग सोल्ड। फर्स्ट, इट वॉज एस्टैब्लिश्ड बेस्ड ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ कमेटी सेट अप बाय आरबीआई अंडर द चेयरमैनशिप ऑफ श्री बी शिवरमन। Its main focus is to uplift rural India by increasing the credit flow for elevation of agriculture and rural non-farm sector. It is the apex development and specialized bank established in 1982 by the Act of Parliament of India. पहला statement है बिल्कुल सही है। आपको इस committee की और recommendation नहीं याद रखनी है, लेकिन इस committee की recommendation से, श्री वी शिवरमन की recommendation से NABARD setup हुआ है, इसलिए ये आपको नाम याद रखना है। और नबार्ड का मेन काम है रूरल इंडिया की डेवलप करना। नबार्ड इज फॉर रूरल इंडिया ओनली, एंड एग्रीकल्चर में भी क्रेडिट फ्लो इंप्रूव करना है और जो नॉन एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज है, नॉन फार्म एक्टिविटीज है रूरल एरिया में, उसमें भी क्रेडिट फ्लो को इंक्रीज करना है। यानी कि जिन भी चीजों से रूरल एरिया में डेवलपमेंट हो वो करना है। जैसे कि ये भी एक स्पेशलाइज्ड बैंक है, तो ये भी एक एक्ट ऑफ पार्लियामेंट से ही एस्टैब्लिश हुआ है। सो ऑल ऑफ द अबव आर द करेक्ट ऑप्शंस। जब हम नाबार्ड को लेके आए हैं, इसने एग्रीकल्चरल क्रेडिट डिपार्टमेंट, रूरल प्लानिंग एंड क्रेडिट सेल एंड एग्रीकल्चरल रीफाइनेंस डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन को रिप्लेस किया था। नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग क्लीन मीट। बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है क्लीन मीट, साइंस में, साइंस एंड टेक में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एनवायरमेंट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इट इज नॉट न्यूट्रिशनली इक्विवेलेंट टू कन्वेंशनल मीट, बट टेस्ट, स्मेल्स, लुक्स एंड फील्स एग्जैक्टली द सेम। रादर देन रेजिंग लाइव स्टॉक एंड स्लॉटरिंग देम फॉर मीट, क्लीन मीट इज प्रोड्यूस थ्रू सेलुलर एग्रीकल्चर विद एनिमल सेल्स बींग कल्टिवेटेड इन टू मीट। It will help reduce the total carbon emissions across the globe. तो इस question में आपको correct options देखने हैं। पहला statement वो गलत है, क्योंकि जो clean meat होता है वो cellular agriculture से आता है कि आप cells derive करते हैं animal से and उसमें plant serum add करते हैं and meat आप grow करते हैं laboratories में। तो इसमें taste, smell सब कुछ same होता है, even the nutritional value is also same. So this is wrong, क्योंकि यहाँ पे लेके कि not nutritionally equivalent, जो clean meat है, जो cellular meat है, वो हर मायने में जो normal conventional meat है उसके जैसा ही होता है, लेकिन सिर्फ उसको grow करने का तरीका अलग है। Second is right, आप slaughter नहीं करते animals को, बस उनसे cells लेके उनको culture करते हो laboratory में। Second is right. And it will help in reducing the total carbon emissions across the globe. It is also right, क्योंकि जितने भी dairy products हैं, जितने भी animal derived products हैं, उनका carbon footprint बहुत ज़्यादा high है। तो अगर हम वो बंद कर देंगे, तो एक तो हमारे carbon emissions खत्म होंगे, एक जो हमारी animals meat से जो बीमारियाँ आती हैं, वो भी खत्म हो जाएंगी, क्योंकि laboratory में जब आप meat cultivate करोगे, तो वो जो bacteria है, वो नहीं आएगा। So इसीलिए भी हम इसको clean meat बोलते हैं। So 2 and 3 are the correct options in this question. Next is the Indian Council of Medical Research has launched Mera India in order to prioritize, plan and scale up research to eliminate which of the following diseases in India by 2030. तो जो मेरा इन इंडिया इनिशिएटिव है, ये एक डिजीज को इलिमिनेट करने के लिए है, उस डिजीज से रिलेटेड रिसर्च को इम्प्रूव किया जाएगा और मल्टीपल जो भी पार्टनर्स हैं जिनसे हम इस डिजीज को एलिमिनेट कर सकते हैं, तो वो कौन सा डिजीज है जिसे हमने 2030 तक एलिमिनेट करना है अंडर मेरा इंडिया। सो द करेक्ट ऑप्शन इज बी, मलेरिया। अब मेरा नाम का जो फुल फॉर्म है वो है मलेरिया एलिमिनेशन रिसर्च अलायंस इंडिया। तो कॉन्ग्लोमरेशन होगा जितने भी मलेरिया कंट्रोल के एफर्ट्स हैं, उनके थ्रू इंडिया में 2030 तक हमें एलिमिनेट करना है। ऑल्दो 2000 से लेकर 2018 तक हमने 80% केसेस मलेरिया के रिड्यूस कर लिए हैं। अब हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि मलेरिया है एक पैरासाइट से होता है, जो मॉस्किटो है वो सिर्फ ट्रांसमिट करता है, तो ये एक पैरासाइट से होने वाला डिजीज है।
पांच टाइप के पैरासाइट हैं जिससे मलेरिया हो सकता है, लेकिन प्लास्मोडियम फैल्सीपैरम सबसे ज्यादा डेडली पैरासाइट है. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग दी BCIM कॉरिडोर. द इकोनॉमिक कॉरिडोर एम्स टू कनेक्ट कोलकाता विद द कुमिंग कैपिटल ऑफ यूनान प्रोविंस. अब यूनान प्रोविंस है चाइना में, BCI में है बांग्लादेश, चाइना, इंडिया एंड म्यांमार. तो अगर आपको इसका फुल फॉर्म पता है तो आपको पता है कि इंडिया एंड चाइना है, तो यूनान प्रोविंस है चाइना में, तो दिस स्टेटमेंट इज राइट. ये एक इकोनॉमिक कॉरिडोर है, कोलकाता से लेके ये चाइना तक जाएगा. इस इनिशिएटिव को इंडिया के एप्रिहेंशन से कुछ बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में, तो इंडिया को लग रहा था कि उनकी सॉवरनिटी जो है उस पर इम्पैक्ट होगा, तो उसी को मद्देनजर रखते हुए चाइना ने इस जो BCIM प्रोजेक्ट है इसको अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव की लिस्ट से एक्सक्लूड कर दिया था. सो दिस ऑप्शन इज आल्सो राइट. सो बोथ 1 and 2 आर राइट ऑप्शंस. अब यहां से कोलकाता से शुरू होगा, फिर ये बांग्लादेश में दो तीन जगह है जहां से ये क्रॉस करेगा, जैसोर, ढाका, सिलहाइट में, एंड फिर इंडिया में और भी दो जगह है, मणिपुर से भी होता हुआ ये जाएगा यहाँ पे, क्योंकि ये पहले इंडिया में है, फिर बांग्लादेश में, फिर इंडिया के एक पार्ट को क्रॉस कर रहा है, फिर इट विल गो इन मेंडले इन म्यांमार, देन इट विल गो टू चाइना का क्यूमिंग. ये जो स्टेटमेंट है यहाँ पे आपको बताया, क्यूमिंग द रूट पासेस थ्रू नोडल पॉइंट सच एज स्प्रेड मंडले एंड लाशियो इन म्यांमार, देन इट हेड्स टुवर्ड्स कोलकाता आफ्टर पासिंग थ्रू मणिपुर एंड सिलचर बिफोर क्रॉसिंग बांग्लादेश वाया सिलहाइट एंड ढाका. Which branches extending to the ports of Cox's Bazar and Chittagong. इतना डिटेल नहीं पूछना है, बस आपको पता होना चाहिए कि ये सिर्फ कोलकाता में नहीं आता, ये म्यांमार सिलचर जो है क्योंकि यहाँ वाले पार्ट में भी ये आता है, तो यहाँ पे आपको फंसाया जा सकता है क्वेश्चन में. नेक्स्ट इज कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग मैंगो शावर्स. मैंगो शावर्स जो है आपकी NCERT में काफी प्रोमिनेंट ये पार्ट है, आपको पूछा जा सकता है. फर्स्ट इज मैंगो शावर इज कोलोक्वियल टर्म टू डिस्क्राइब द अकरेंस ऑफ पोस्ट मॉनसून रेनफॉल. दे हेल्प इन अर्ली राइपनिंग ऑफ मैंगोज. दे आर नोन एज कॉफी शावर्स इन केरला. तो इसमें हमें करेक्ट ऑप्शन देखने हैं. फर्स्ट इज रॉन्ग, क्योंकि जो मैंगो शावर्स हैं दे आर प्री मॉनसून, तो फिर पहला स्टेटमेंट गलत है, मॉनसून से पहले आते हैं, ऑल्दो दे आर वेरी हार्ड टू प्रिडिक्ट के एग्जैक्टली कब आएंगे ये. सेकेंड इज रॉन्ग, इन्हें मैंगो शावर्स इसीलिए बोला जाता है बिकॉज दे हेल्प इन अर्ली राइपनिंग ऑफ द मैंगो, सो दे आर गुड फॉर द इकोनॉमी. थर्ड इज ऑल्सो राइट, दे आर नोन एज कॉफी शार्स और ब्लॉसम शार्स इन केरला, क्योंकि कॉफी की जो प्रोडक्शन है उसमें हेल्प करते हैं. सो द करेक्ट ऑप्शन. तो अभी मैंने आपको बताया कि जो मैंगो शावर्स हैं ये प्री मॉनसून रेनफॉल होते हैं, एंड दे आर नोटेबल अक्रॉस नॉट ओनली इन इंडिया बट कंबोडिया ऑल्सो, साउथ एंड साउथ ईस्ट एशिया है वहां पे प्री मॉनसून शावर्स आते हैं, एंड दे अकर फ्रॉम मार्च टू अप्रैल, एंड दे कैन बी वेरी लाइट शावर्स ऑल्सो, एंड दे कैन बी हैवी एंड परसिस्टेंट थंडर स्टॉर्म्स ऑल्सो. तो सिर्फ हल्की बारिश नहीं होती है, देयर कैन बी हैवी रेनफॉल ऑल्सो. And the mango showers occur as a result of thunderstorm development over the Bay of Bengal. इन्हें काल बैसाख बोला जाता है बंगाल में, and बोरोडिसिला बोला जाता है असम में, चेरी ब्लॉसम शावर या कॉफी शावर बोला जाता है केरला में. तो ये आपको नाम याद रहने चाहिए क्योंकि ये NCERT में बॉक्स में मेंशन्ड है. ये प्री मॉनसून शावर्स हैं, कुछ कुछ जगह एग्रीकल्चर के लिए काफी फायदेमंद है, जैसे कि चेरी ब्लॉसम में, कॉफी शावर्स में, मैंगो की राइपनिंग में भी ये काफी ज्यादा हेल्पफुल होते हैं. सो दीज वर द क्वेश्चंस टुडे. थैंक यू सो मच एंड गुड लक. आज आपका नोटिफिकेशन है वो भी आ चुका है, सो टाइम पे ही आप फॉर्म्स भर दीजिए, नहीं तो फिर सेंटर्स जो है आपको अपनी पसंद का नहीं मिल पाता है, काफी दूर सेंटर्स मिलते हैं. सो गुड लक एंड कीप प्रिपेयरिंग फॉर द प्रीलिम्स थ्रू द सीरीज.